महासमुंद से खबर, जहां छत्तीसगढ़ में बदला मौसम का मिजाज। महासमुंद में सुबह से हल्की बारिश जारी है। 2 दिन तक बारिश होने की संभावना जताई गई है। बारिश के चलते किसानों की फसलों को नुकसान हुआ है। बारिश से धान खरीदी पूरी तरह से प्रभावित रहेगी। ये अपडेट आपको दे रहे हैं। जहां मौसम का मिजाज एक बार फिर बदला है और साथ ही बारिश से धान खरीदी पूरी तरीके से प्रभावित रहेगी। बारिश से किसानों की फसलों को नुकसान पहुंचा है और साथ ही 2 दिन तक बारिश होने की संभावनाएं भी जताई गई हैं। अपडेट आपको दे रहे हैं। छत्तीसगढ़ में मौसम का मिजाज बदला है और महासमुंद में सुबह से हल्की बारिश जारी है। 2 दिन तक बारिश होने की भी संभावनाएं हैं। बारिश से किसानों की फसलों को नुकसान, बारिश से धान खरीदी पूरी तरह से प्रभावित रहेगी। और इसी खबर पर और भी जानकारी लेंगे। महासमुंद से हमारे सहयोगी ताराचंद पटेल हमारे साथ और भी जानकारी के जुड़ गए हैं। ताराचंद, मौसम का मिजाज बदला है और साथ ही फसल को नुकसान होने की भी आशंका है। फिलहाल मौसम को लेकर क्या अपडेट है? जी बिल्कुल ऋषभ, आपको बता दूं कि मिंगचौंग जो चक्रवात है, इसका असर जो है महासमुंद जिले में देखा जा रहा है। सुबह से ही हल्की बारिश के साथ जो है आज मौसम जो है बादल छाया हुआ है। मौसम में जो है कभी असर देखा जा रहा है। आज जो है पूरी तरह से धान खरीदी प्रभावित हुई है। धान कई जगह जो है किसान लेकर के मंडी में पहुंच चुके थे, धान बेचने के लिए पहुंच चुके थे, लेकिन आज धान खरीदी नहीं हो रही। इस वजह से जो है किसान काफी चिंतित हैं। कई किसानों का जो फसल है वो पककर तैयार है, खेत में भी है और खलिहानों में भी खुले में पड़ा हुआ है। इससे जो है किसान काफी चिंतित है, क्योंकि बारिश होने से जो है बेमौसम बारिश होने से जो है किसानों की फसल नुकसान होने की आशंका जताई जा रही है। जी देखिए, बिल्कुल किसानों के माथे पर चिंता की लकीर भी निश्चित तौर पर देखी जा रही है। लेकिन अभी जो मंडियों में जो धान रखी हुई है, क्या उसको लेकर व्यवस्था की गई है या किसी तरह की कोई ऐसी स्थिति तो नहीं है जिससे कि किसानों को और चिंता बढ़े? महासमुंद कलेक्टर का जो है स्पष्ट तौर पे आदेश है कि पहले से ही सभी धान खरीदी केंद्रों में त्रिपाल की व्यवस्था की जाए और उसको जो है धान को ढकने की पूरी व्यवस्थाएं की गई है, ताकि एक भी फसल जो है धान का खरीदा गया धान जो है ना भीगे और किसी प्रकार का नुकसान ना हो। इसके लिए पूरा पुख्ता इंतजाम की गई है। जी बिल्कुल, देखिए साइक्लोन का असर भी यहाँ पर नजर आ रहा है। कब तक मौसम विभाग ने अंदेशा जताया है, कब तक यहाँ पर बारिश हो सकती है? क्या कुछ आगे की अपडेट्स रहेंगी? मौसम विभाग जो है 7 तारीख तक के अलर्ट जारी किए हैं। यहाँ पर जो है 7 तारीख तक के पूरी तरह से इसका असर जो है देखा जा सकता है और इसके लिए जो है तमाम व्यवस्थाएं धान खरीदी की फड़ प्रभारियों को दी गई है, ताकि किसी प्रकार की धान जो न भीगे और किसान का जो फसल है वो भी नुकसान न हो। इसके लिए काफी निर्देशित की गई है। कलेक्टर जो है इस पर जो है काफी एक्शन मोड में लग रहे हैं। जी जी बिल्कुल ताराचंद, बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी साझा करने के लिए। अपडेट आपको दे रहे हैं जहां साइक्लोन मिंगचौंग का असर यहां पे भी देखने को मिला है और किसानों की इस लगातार हो रही बारिश के चलते चिंताएं बढ़ गई हैं। किसानों की फसल आ गई है, कई जगह फसल गीली होने से किसानों को चिंता है और फसल खराब होने की यहाँ पर आशंका बनी हुई है। ऐसी ही खबरों के लिए हमें लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। साथ ही ताजा अपडेट्स के लिए हमारी वेबसाइट स्वदेशलाइव.com पर जरूर जाएं।